यहाँ पर रेंट वगैरह लगाओ। हाँ जी। ऊपर हाथ करा चल के देखो, मतलब पैर लोड नहीं ले रहे हैं ना। चलो जल्दी जल्दी चल के दिखा लो। लोड नहीं ले रहे ना। बैठ लेते हैं? वॉक भी करता हूँ मैं तो। बैठ लेते हो? नीचे नहीं बैठ पाता हूँ। दिखाना कितने बैठ पा रहे हो? ऐसे बैठ पाते हो? हाँ। उठ जाओ। और ये सर्वाइकल कब से आपको? ये करीब ये दर्द की वजह से ही हो गया है। अच्छा, सर्वाइकल और ये दोनों दर्द जी। से और पैरों में जी। और घुटनों में? बस। ठीक है, आप ठीक हो जाएंगे, परेशान हो। ठीक है, और इन जॉइंटों में तो नहीं आता है? सब नहीं जॉइंटों में ना। ठीक हो जाएंगे। मैं गुवाहाटी असम से हूँ। अच्छा, गुवाहाटी असम से हैं। अच्छा, आप असम से हैं? जी जी। असम के पेशेंट बहुत कई आ चुके हैं वहाँ पर। बिल्कुल ठीक हो जाएंगे आप। ठीक है जी। आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। ये तुमने गर्दन कम कर दी है, इतनी आगे तुम्हारी सीधी होनी चाहिए गर्दन। ये बचपने से ही है। मैं तो इस बात का ताज्जुब कर रहा हूँ, तुमने गर्दन कर ली अपनी। तो बहुत कंडीशन खराब है और फिर बस इस हाथ में दर्द रहता होगा तुम्हारे? हाँ। ये छोड़ा तुम, फिर छोड़ा, कानों वाले फिर छोड़ा। बस ठीक है। हाँ, योगा तो मैं करता हूँ। कैसे पकड़ लिए कमर? ठीक तो है, पीछे मत गिर पड़े। नहीं गिरो पर नहीं। चलो चेक करके बता फटाफट। चेक करके दिखा जल्दी, चलो चेक करके। चलो दौड़ लगाओ, जल्दी जल्दी चेक करो। ऐसे आओ, यहाँ पर रेंट वगैरह लगाओ। हाँ जी। रेंट वगैरह लगाओ। ऊपर हाथ करा है। और हाथ में दर्द है किसी में? गर्दन में है? इधर आओ। कहाँ से आए आप? गुवाहाटी असम। असम से तुम अपना भी बोल रहे, मैंने पहले पूछा भी नहीं। मैं गुवाहाटी असम से आया हूँ। ये बताओ, तुमने पैसा खर्च किया? हाँ जी। ट्रीटमेंट कैसा है? ट्रीटमेंट अच्छा है। अच्छा ट्रीटमेंट है जी। ऐसा तो नहीं है कि धोखे वोखे का? ना जैसे वीडियो में एक डर लगता होगा, ऐसा ना हो कि पैसे ठग लेंगे, कर लेंगे। ना ऐसा कुछ नहीं है। ऐसा कुछ नहीं, आराम लगा है? आराम लगा है। ठीक हो जाएगा। ठीक है।